नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं एलडीसी टाइपिंग टेस्ट से संबंधित आर्या ग्रुप ऑफ कॉलेज से सीधा प्रसारण। वहां का नज़ारा जहां से एलडीसी टाइपिंग टेस्ट हो रहा है, भीड़ इकट्ठी है, लोग एग्ज़ाम दे के अब बाहर आ रहे हैं। जल्दी आपको इसके बारे में डिस्कस दिया जाएगा कि एलडीसी की टाइपिंग कट ऑफ कितनी जाएगी, क्या पेपर रहा था, क्या लेंथ आई थी, क्या उपस्थिति रही थी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी दी जाएगी एलडीसी टाइपिंग टेस्ट के बारे में, और उसके बाद क्या रिव्यू रहा बच्चों का, क्या कट ऑफ रह सकती है, कैसा पेपर आया था, सबके बारे में आपको दिखाएंगे इस वीडियो में। तो अंत तक बने रहिए हमारे साथ। दीदी के जिस तरह से कॉलेज के आगे भीड़ लगी हुई है, लोगों का हजूम है, यानी इस तरह से देखें तो लगभग 80 अभी रहने वाली है। भीड़ ज़्यादा दिख रही है और बच्चों ने पूरी तैयारी के साथ एग्जाम दिया है। जानेंगे अब उनके बारे में, उनके रिव्यू लेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अब उपस्थिति के बारे में, उपस्थिति क्या रही एलडीसी की। तो एलडीसी भर्ती के जो दूसरा चरण चल रहा है उसमें उपस्थिति रही है वो 80% उपस्थिति रही है। पहले चरण में है जो पहले दिन 80.39% अभ्यर्थी परीक्षा देने पहुंचे थे। इस दिन ऑनलाइन परीक्षा आयोजित होती है। टाइपिंग टेस्ट में अभ्यर्थी पंजीकृत थे 7,800, इनमें से 6,271 अभ्यर्थी उपस्थित और 1,529 अभ्यर्थी अनुपस्थित रहे थे। ये पहले दिन का है। इसके बाद के अभी आंकड़े जल्दी आएंगे तो आपको दिखा दिया जाएगा। तो यानी कुल मिला के सभी 4 जो दिन होंगे 6 सितंबर, उनमें 80% तो उपस्थिति रहेगी, यानी ये तो थी अटेंडेंस। अब बात करेंगे कट ऑफ के बारे में, अब क्या कट ऑफ रह सकती है आफ्टर टाइपिंग टेस्ट। तो टाइपिंग टेस्ट के बाद जो मैंने कट ऑफ तैयार की है छात्रों से रिव्यू लेने के बाद, वो ये है कि जनरल की है वो पहले 122 गई थी। अगर उसमें 95 हाईएस्ट टू हाईएस्ट जोड़ के अगर कोई बंदा 217 ला रहा है तो वो सेलेक्ट हो सकता है श्योरली। और ओबीसी में 115 थी पहले, अब अगर वह 90 नंबर लेकर आता है तो वह 205 बनते हैं उसके, और वो भी बंदा सेलेक्ट हो सकता है। एससी के अंदर है 92 रही थी पहले लिखित में, और टाइपिंग टेस्ट जोड़ के 85 अगर वो लाता है हाईएस्ट टू हाईएस्ट तो 177 रहेगी। इसके अलावा एसटी के बारे में बात करेंगे कि 77 नंबर थी पहले लिखित में, अगर टाइपिंग में वह बंदा 80 नंबर लेकर आता है तो 157 बनते हैं और वो सेलेक्ट होगा। ये दोस्तों रिव्यू जो है बच्चों के अनुसार लिए गए हैं और बच्चों के जिस तरह से एग्जाम हुए हैं, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट इजी बताया जा रहा है, लेकिन फिर भी कुछ बच्चों के एग्जाम में अच्छे नंबर आ रहे हैं लेकिन कुछ के कम भी आ रहे हैं। इस हिसाब से मैंने पूरी तरह से रिव्यू लेके और बच्चों से अच्छी तरह से राय लेकर उनकी कट ऑफ तैयार की है, और इससे ज़्यादा हाईएस्ट नहीं जा सकती, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट जो होता है वो उसके दौरान भी कई बच्चों के टाइप की तैयारी होने के बावजूद भी वो कमी रह जाती है और उस समय वह संपूर्ण तैयारी के साथ एग्ज़ाम नहीं दे पाते। लेकिन फिर भी कुछ बच्चों ने काफ़ी अच्छा प्रयास किया है, अच्छे नंबर लेकर आए हैं, जिस हिसाब से उन्होंने अपनी राय दी है, जिस हिसाब से वो अपना बता रहे हैं, इस हिसाब से मैंने ये कट ऑफ तैयार की है। आशा है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और बिल्कुल सटीक जाने वाली है ये कट ऑफ। अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिए हमारी वीडियो को। थैंक यू फॉर वॉचिंग अवर चैनल।